दोस्तों अब हम एक्सप्लोर कर रहे हैं, श्री बटुक भैरवनाथ जी के दर्शन कर रहे हैं। चलिए आपको दिखाते हैं, हम आ चुके हैं। जय भैरव बाबा। ये देखिए यहाँ पर जो है हम आपको दिखा रहे हैं, यहाँ शिलालेख लिखा हुआ है, उनकी हिस्ट्री है, आप पढ़ लीजिए। आपको दर्शन करा रहा हूँ। बोलो बटुक भैरवनाथ की जय। ये प्रवेश द्वार से हम अंदर जा रहे हैं। बहुत सुंदर अद्भुत दृश्य मंदिर का। ये देखिए, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। जय श्री बाबा, जय भैरव बाबा। ये विजय गौर जी ने माला लिए और ये घंटा ओम भैरवाय नमः। बटुक भैरव का मंदिर है, बाल स्वरूप रूप है। पूरा काशी में नहीं, पूरा ब्रह्मांड में एक ही एक बाल स्वरूप रूप का दर्शन है। और कहीं भी आप जाएंगे बड़े रूप का होगा, बाल स्वरूप रूप यही है, शिव जी के बाल अवतार है। और ये अपना प्रसाद जो चढ़ता है इनको, इसमें टाफी बिस्कुट से शुरू करके आप कुछ भी चढ़ाएं, मद मदिरा जो भी लोग हम लोग खाते हैं वो भी बाबा को चढ़ता है। जी जी। साथ में किनके दर्शन हो रहे हैं? माँ मनसा देवी है, हाँ हाँ, गणेश जी है, थोड़ा हटाइए। काली जी। यहाँ पर माँ काली, माँ मनसा देवी, देखिए यहाँ पर पंचपीठ महादेव जी के दर्शन कर लीजिए। दर्शन करा रहे हैं। ये बाबा बटुक भैरवनाथ जी के दरबार में स्थित है।
प्राकृतिक जो पिंडी है बटुक भैरव जी की, और वो जो एक दर्शनार्थियों के लिए। देखिए हम लोग आ चुके हैं माँ कामाख्या देवी के मंदिर में। बोलो माँ कामाख्या देवी की जय, सच्चे दरबार की जय। तो लगता है मुझे हमें बाहर से ही हाथ जोड़ने पड़ेंगे क्योंकि मंदिर का जो समय है अभी बंद है, शाम 4 बजे खुलेगा। तो हमें आगे बहुत दर्शन करने, तो हम लोग निकलते हैं। जय माँ कामाख्या देवी, गलती समझ गया। जय माता। तो अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। प्राचीन मूर्ति का अब हम जा रहे हैं दर्शन करने की माँ कामाख्या देवी जी की, क्योंकि बटुक भैरवनाथ जी की मंदिर के साथ में ही स्थित है। चलिए लेके चलते हैं आपको। जी देखिए हम लोग आ चुके हैं माँ कामाख्या देवी के मंदिर में। बोलो माँ कामाख्या देवी की जय, और सच्चे दरबार की जय। लगता है मुझे हमें बाहर से ही हाथ जोड़ने पड़ेंगे क्योंकि मंदिर का जो समय है अभी बंद है, शाम 4 बजे खुलेगा। तो हमें आगे बहुत दर्शन करने, तो हम लोग निकलते हैं। जय माता कामाख्या देवी, गलतियों समझ करना। जय माता। चलिए भक्तों, तो आपको लेके चलते हैं, हम काल भैरव जी के दर्शन कराते हैं साथ में। बोलो भैरव नाथ की जय। यही है बात है। बोलो भैरव नाथ की जय। मैं बोल जाएगा तो मोबाइल बंद करो, यहाँ से आगे बढ़ो।